दोस्तों कल रात ये भाई साहब यूट्यूब पर वीडियो देख रहे थे जिसमें दिखाया जा रहा था एक टी शर्ट के ऊपर चिप्स को रख दो तो उसमें टी शर्ट का फोटो छप जाता है और तभी इन भाई साहब को इस वीडियो पर यकीन ही नहीं होता और इसको ट्राई करने के लिए ये भाई साहब मार्केट जाकर एक चिप्स का पैकेट लेकर आते हैं, कहने लगते हैं आखिरकार हम भी देखें ये रियल है फेक। और फिर क्या ये भाई साहब घर पर ट्राई करने लगते हैं और एक टी शर्ट को लेकर और एक चिप्स का पैकेट लेकर उस पर ग्लू लगाकर इस पे अच्छे से चिपकाने लगते हैं। तो क्या लगता है दोस्तों इन भाई साहब की टी शर्ट पे चिप्स का फोटो अच्छे से चिपक पाएगा? उसको देखने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फाइनली दोस्तों टी शर्ट रेडी हो चुकी है जो की दिखने में एकदम मस्त लग रही है, मतलब एकदम गजब यार। और इन भाई साहब के लिए एक लाइक तो बनता है।